एक सरसब्ज जंगल में, जहां हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी, दरख्तों की शाखें हवा में झूम रही थीं और परिंदे अपनी खुशी का इजहार कर रहे थे। दो छोटी चिड़ियां रहती थीं। इन चिड़ियों का नाम चिड़पावर हम था। चिड़पावर हम एक दूसरे के बहुत करीब थे और हमेशा साथ रहते थे। चिड़प हमेशा खुश रहता था। इसकी खुशी का रजास के गाने थे जो वह हर वक्त गाता रहता। इसे खुशी के गाने गाना बहुत पसंद था। इसके गाने जंगल के हर कोने में गूंजते थे और सबको खुशी देते थे। हम बहुत मेहरबाना और मददगार था। वो हमेशा ही दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहता था। वो हमेशा जरूरतमंदों की मदद करता था। अगर कोई पर नंद हम शिकल में होता तो हम फौरन उसकी मदद को पहुंच जाता। चिड़पावर हम बेहतरीन दोस्त थे। वह एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते थे। वो हर रोज साथ खेलते थे। इनका खेलना जंगल के दूसरे परिंदों के लिए है खुशी का बायस बनता था। वह अपना खाना बांटते थे। जब भयान है कुछ खाने को मिलता, वह एक दूसरे के साथ बांटते थे। वो साथ गाने गाते थे। उनके गाने जंगल में एक खूबसूरत हम आहंगी पैदा करते थे। वो हमेशा एक दूसरे के लिए मौजूद रहते थे। जब भी कोई मुश्किल आती, वह एक दूसरे का सहारा बनते थे। चिड़पावर हमने मिलकर एक खूबसूरत घोंसला बनाया था। वह अपने घोंसले को बहुत प्यार से सजाते थे। जब वह थक जाते तो वह अपने घोंसले में आराम करते और एक दूसरे की कहानियां सुनते। चिड़पावर हम की दोस्ती की कहानी जंगल के हर परिंदे के लिए एक मिसाल थी। वो हमेशा साथ रहते और एक दूसरे का ख्याल रखते। शाम के वक्त वह दोनों सूरज के गरूब होने का मंजर देखते और उन्हें ख्वाब देखते। सुबह होते ही वह नए दिन का इस्तकबाल करते और अपनी खुशियों को बांटते। चिड़पावर हमने जंगल के हर कोने को दरियाफ्त किया था। वह हमेशा नई जगहों की तलाश में रहते थे। उन्होंने जंगल के दूसरे जानवरों से भी दोस्ती की थी। उनकी दोस्ती की कहानियां जंगल में मशहूर थी। बारिश के दिनों में वह दोनों बारिश में खेलते और खुशी मनाते। जब बारिश ज्यादा होती तो वह दरख्त के नीचे पनाह लेते और एक दूसरे के साथ हुक गुजारते। रात के वक्त वह दोनों सितारों को देखते और अपनी ख्वाबों की दुनिया में खो जाते। चिड़पावर मकी दोस्ती हमेशा कायम रही। वो हमेशा एक दूसरे के साथ रहते और एक दूसरे का ख्याल रखते। एक दिन आसमान स्याह हो गया। जोरदार बारिश होने लगी। तेज हवाएं जंगल में चलने लगी। ये एक खौफनाक तूफान था। चिड़प और हम डर गए। वो जल्दी से एक बड़े पत्ते के नीचे अपने पसंदीदा छिपने की जगह पर उड़ गए। लेकिन तूफान तेज होता जा रहा था। अचानक हवा के एक तेज झोंके ने पत्ते को फाड़ दिया। चिड़प की गिरफ्त ढीली हो गई और वो उड़ गया। हमने चीख कर कहा, चिड़प, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। चिड़प चला गया था। हम परेशान था। उसे चिड़प को ढूंढना था। वो जानता था कि इसे बहादुर बनना होगा। हम दरख्तों के ऊपर उड़ा। उसने बारिश और हवा का मुकाबला किया। उसने अपने दोस्त को हर जगह ढूंढा। उसने चिड़प का नाम पुकारा, चिड़प, तुम कहां हो? हमने हिम्मत नहीं हारी। वो जानता था कि चिड़प को इसकी जरूरत है। उसने खुद से वादा किया कि वो अपने दोस्त को ढूंढेगा। हम बहुत देर तक अड़ता रहा। वह जानता था कि चिड़प है नहकें जरूर होगा और इसे ढूंढना उसकी जिम्मेदारी थी। बारिश की बूंदें इसके पैरों पर पड़ रही थीं, लेकिन उसने हार नहीं मानी। इसने झाड़ियों के नीचे और चट्टानों के पीछे देखा। हर जगह जहां चिड़प छिपा सकता था, हमने वहां देखा। इसकी आंखें हर छोटी सी हरकत को देखने की कोशिश कर रही थी। इसने दूसरे जानवरों से पूछा कि क्या उन्होंने चिड़प को देखा है? हर जानवर से, चाहे वो छोटा हो या बड़ा, हमने पूछा। इसने हर एक से मदद मांगी, लेकिन कोई भी चिड़प के बारे में कुछ नहीं जानता था। लेकिन किसी ने नहीं देखा था। सबने अपने सर हिलाए और कहा उन्होंने चिड़प को नहीं देखा। हम कादलडो बने लगा, लेकिन उसने हार नहीं मानी। हम किया मैद खत्म होने लगे थी। वह थक चुका था और बारिश में भीग रहा था। उसने एक लम्हे के लिए सोचा कि शायद आसे हार न लेनी चाहिए।
लेकिन फिर उसने अपने दिल की आवाज सुनी। लेकिन उसे याद आया कि चिर बकवास की इतनी जरूरत है। चिर पास का दोस्त था और दोस्तों को कभी अकेला नहीं छोड़ा जाता। इसने अपने दिल में एक नई उम्मीद महसूस की। वो हम तो नहीं हार सकता था, इसे ढूंढते रहना था। हमने अपने परों को झटका और एक नई ताकत के साथ हारने लगा। इसने फैसला किया कहो हचिरप को ढूंढकर हैद मिलेगा, चाहे इसे कितनी ही मुश्किलात का सामना क्यों नहीं करना पड़े। हमने पहाड़ों के ऊपर और घने जंगलों के बीच उड़ान भरी। हर जगह जहां चिरप हो सकता था हमने वहां देखा। इसकी आंखों में एक नीच मिक थी और इसके दिल में एक नई उम्मीद। आखिरकार हमको एक सिरागा मिला। इसने एक छोटा सा पर दिखा जो चिरप का हो सकता था। इसकी आंखों में खुशी की चमक आई और इसने अपनी तलाश को और भी तेज कर दिया। हमने अपनी पूरी ताकत के साथ उड़ान भरी। सूरज गरूब हो रहा था, लेकिन हमकियां उम्मीद कभी गरूब नहीं हो सकती थी। इसने अजमकिया कहो हचिरप को ढूंढकर हैद मिलेगा। आखिरकार हमने एक वाकिफ आवाज सुनी। ये चिरप था जो इनका पसंदीदा गाना गा रहा था। हम आवाज के पीछे चला गया। इसने चिरप को एक शाख पर बैठा हुआ पाया, गेला और डरा हुआ। हमने खुशी से चीख कर कहा चिरप। वो अपने दोस्त के पास इतर गया। चिरप हमको देखकर बहुत खुश हुआ। उसने जोर से चहचहाया और अपने दोस्त को गले लगा लिया। हमको बहुत सुकून मिला। इसने चिरप को वापस गले लगा लिया। वो दोनों महफूज थे, उनके पास एक दूसरे थे और बस यही काफी था। तूफान रुक गया था। आसमान पर छाए बादल छटने लगे थे और हवा में एक सुकून सा था। सूरज दोबारा चमक रहा था। स्कीकर ने बादलों के बीच से झांक कर थे और नीला आसमाना एक नई उम्मीद की इलामत बन गया था। चिरपावर हम अपने घोंसले में वापस आड़ गए। वह दोनों नंदे जो तूफान के दौरान बच गए थे अब दोबारा मिल गए थे। उन्होंने अजना एक कीमती सबक सीखा था। तूफान ने उन्हें यह सिखाया कि जिंदगी में मुश्किलात आती हैं, लेकिन आने का सामना मिलकर किया जाए तो सब कुछ आसान हो जाता है। उन्होंने सीखा कि सच्चे दोस्त हमेशा एक दूसरे की मदद करते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए। जब चिरप को खाने की जरूरत थी हमने अपना हिस्सा के साथ बांट लिया। वह अपनी दोस्ती के शुक्रगुजार थे। इनकी दोस्ती ने उन्हें मजबूत बनाया और वह एक दूसरे के साथ खुश थे। वो जानते थे कहो किसी भी तूफान का मिलकर मुकाबला कर सकते हैं। की दोस्ती और इत्तेहाद ने उन्हें हर मुश्किल का सामना करने के काबिल बनाया था। चिरपावर हमने मिलकर अपना घोंसला दोबारा बनाया। उन्होंने मिलकर काम किया और एक मजबूत और महफूज घर बनाया जहां वह तूफान का सामना कर सकी। वह दोनों पर नदे खुशी से चहचहा रहे थे। उनकी आवाजें फजा में गूंज रही थीं और वह अपनी कामयाबी का जश्न मना रहे थे। चिरपावर हमने आसमान में बुलंद परवाज की। वह जानते थे कान की दोस्ती आवड़ा तहादान है हमेशा बुलंद रखेगा। चिरप और हम बेहतरीन दोस्त बने रहे। वो जानते थे कि वो हमेशा एक दूसरे पर भरोसा कर सकते हैं। उनकी दोस्ती मजबूत थी, बिल्कुल हम की बहादुरी और चिरप के खुश मिजाज जज्बे की तरह। वो जंगल में हमेशा खुश रहे, हमेशा एक दूसरे के लिए मौजूद रहे, हर हाल में।